iPhone 3G सिम कार्ड रिप्लेसमेंट इंसर्टेबल iPhone 3 के साथ एक सिम बाहर निकालने उपकरण भी शामिल है। आप इस उपकरण की जरूरत है, चिंता मत करो। एक साधारण क्लिप बस के रूप में अच्छी तरह से काम करता है। अब हम बेदखल उपकरण या हेडफोन्स उपकरण पर नीचे jack.Press केबल में जब तक सिम कार्ड ट्रे चबूत सिम कार्ड रिमूव ट्रे कट ऑफ कोने में यह करने के लिए आसान बनाना चाहिए। में एक क्लिप ओरिएंटेशन में सिम को पुनः स्थापित कर